ये है ट्विन टावर सेक्टर 93 नोएडा में, जो 28 तारीख को गिर जाएंगे। और इसके पास देखो बिल्कुल 8-9 मीटर की दूरी पर दूसरी बिल्डिंग है, उधर से सुपरटेक की एक और बिल्डिंग है। अब देखते हैं कि किस तरह से गिराते हैं, क्या होता है। ये लोग बैठे हुए, मीडिया के लोग आए हुए हैं, वीडियो बन रही है, हम भी इसीलिए वीडियो बना रहे हैं। इस बिल्डिंग को पूरा कवर कर दिया गया है, पीछे वाली बिल्डिंग को भी कवर कर दिया गया है, साइड वाली बिल्डिंग को भी देखो कपड़ा दिख रहा है छोटा सा कोने पे, उसको भी कवर कर दिया गया है। अब हम 28 तारीख में यहाँ पर आएंगे और देखेंगे किस तरह से इसको निकोलाइज करते हैं। ओके भाई।